हेलो एंड वेलकम दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि मोटर घूमने की आवाज़ आती है लेकिन पानी बाहर नहीं आ पाता है, तो इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं, तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो सबमर्सिबल मोटर है वो हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इसके बिना कृषि के और जो घरेलू कार्य है वह इसके बिना संभव नहीं है। तो दोस्तों जो सबमर्सिबल मोटर है इसके अंदर प्रॉब्लम भी आती रहती है। तो दोस्तों इसमें एक ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है जिसमें अगर आप गौर से देखेंगे सुनेंगे तो जो मोटर है वो घूमने की आवाज़ आती है, लेकिन जो पानी है वह बाहर नहीं आ पाता है। तो इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो पहला कारण ज़्यादातर सामने आता है वह है शाफ्ट का फ्री होना। तो जैसा दोस्तों आप जानते हैं कि जो मोटर है उसके दो हिस्से होते हैं सबमर्सिबल में, एक होता है मोटर और एक होता है पंप। तो मोटर का काम होता है घूमने का और पंप को घुमाने का। इसके अलावा पंप का जो काम है दोस्तों वो है पानी देने का। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि मोटर तो घूमती रहती है लेकिन पंप नहीं घूम पाता है। तो इसके पीछे जो शाफ्ट है उसका अहम रोल हो जाता है, क्योंकि दोस्तों मोटर की शाफ्ट को और जो पंप की शाफ्ट है उसको आपस में जोड़ा जाता है। तो इसमें या तो चाबी लगाई जाती है या कुछ जो इसका कुछ मोटर ऐसी होती है जिसके अंदर चाबी का प्रयोग नहीं किया जाता है, इसमें कनेक्टर होता है तो जो बोल्ट के द्वारा कसा हुआ रहता है। तो दोस्तों कभी कभी जो बोल्ट है वह खराब हो जाता है पानी की वजह से या टूट जाता है, या फिर जो चाबी है वह खराब हो जाती है। तो ऐसे में दोस्तों जो मोटर तो घूमती रहती है लेकिन पंप नहीं घूम पाता है। तो ऐसे में जो पंप है वो पानी नहीं उठा पाता है, क्योंकि पंप घूमेगा नहीं तो पानी कहाँ से आएगा। तो दोस्तों एक कारण तो ये हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो मोटर की जाली है उस पर पॉलीथीन कपड़ा वगैरह अगर कुछ फंस जाता है तो जो पंप है वो पानी नहीं खींच पाता है या पंप को पानी नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से मोटर तो घूमती रहती है लेकिन जो पानी है वो नहीं आ पाता है। इसके अलावा दोस्तों एक कारण और जो इसके पीछे होता है वह है कि जो मोटर है उसका अगर पाइप कहीं से लीकेज हो जाए तो ऐसी कंडीशन में मोटर और जो पंप है वो दोनों घूमते रहेंगे लेकिन पानी बाहर नहीं आ पाएगा। इसके अलावा दोस्तों जैसे जैसे मोटर पुरानी होती जाती है तो जो इसके एम्पुलर है या इसका जो पंप है वो किसी कारणवश खराब हो जाता है। तो ऐसे में दोस्तों जो पंप है वो पानी नहीं उठा पाता है। तो ऐसे में जो मोटर है वो तो घूमती रहेगी लेकिन जो पानी है वो बाहर नहीं आ पाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की कि मोटर घूम रही है और जो पंप है वो पानी नहीं दे पा रहा है। तो इसके पीछे दोस्तों ये कुछ कारण थे जो मैंने आपको बताए। अगर आपको कुछ ये कारण अच्छे लगे हो या मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।